Hello students, good morning. This video we are making just to make you understand कि elementary intermediate examination आ रही है और elementary and intermediate examinations के लिए there are few points जो मैं आपके साथ share करना चाहता हूँ. Examination का जो date है that is the 4th and 5th of October, that is in the coming month, next week, we are going to have the examination. और ये video आपको exactly ध्यान में रखना है. इस वीडियो के अंदर पॉइंट टू पॉइंट मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है कि आपको एग्जैक्टली कौन सी प्रोसेस फॉलो करनी है. देयर आर मोर देन 70 स्टूडेंट्स दोज आर पार्टिसिपेटिंग फॉर द एलिमेंट्री एग्जामिनेशन फ्रॉम दिस ब्रांच, दैट इज द अशोकमार्ग ब्रांच. सो इफ आई टॉक अबाउट द चांसी ब्रांच देन देर आर अगेन मोर स्टूडेंट्स. सो ऑल टुगेदर देर आर यू कैन से मोर देन 90 to 100 स्टूडेंट्स दोज आर गोइंग टू पार्टिसिपेटिंग इन एलिमेंट्री एग्जामिनेशन. ये एग्जामिनेशन जो है that is a bit away from the city and that is a Makhmalabad place in which the examination is going to take place. It's a government school in which the examination is going to be. In this government school, although the exam is going to start at 10:30 in the morning, but then still on 4th of October you are requested to reach at the destination around 9 o'clock. So you can have your breakfast after reaching to that campus. Remember, do not make mistake of having breakfast at home and then traveling, because the students those who are staying at say Nasik Road side or Devareli Camp side or Ghugur side, for them it is a journey of near about 1 hour. So aap log jo ho ek ghanta pehle jab ghar se nikloge, that is morning ko 8 o'clock ko jab aap nikloge, to aap ek ghante ke baad wahan pe pahunchoge. So it will take 1 hour for you to travel. After 1 hour journey, when you reach to campus at 9 o'clock, you will find little bit misplaced yourself, because it's a government school. You will not understand where are your seats, where you are supposed to be in which hall. You will just have your hall ticket with you, which I am going to distribute to you maybe within a day or two. And with the hall ticket, you will find yourself a bit lost. But don't worry, you neither have to come to me, you don't have to ask anybody. There will be instructional boards on which the hall number, your seat number, your name will be written. So you just have to cross tally that whatever hall ticket you are going to receive, on that is a seat number. That particular seat number, in which hall it is, that you just have to monitor. And parents are requested to just help them in case if they need any. Now, of course, we are going to be there, but I'm just telling you, like, even if we try to be 1 or 2 or 3 numbers, but still when you are going to come in the number of 100 students, it is going to be very difficult to pay attention towards the individual. And for that purpose, of course, you don't have to ask anyone. The instructions are so much clear and so much transparent that moment you enter the campus, there is a big board on which the seat number is written. So all you need to do is just find your seat number, and there is an examination hall. Moment you see that, go in the exam hall, keep your bag, settle down. Then you have your breakfast, then you have a water, and then you get ready for your examination. Examination is going to go for 2 days. The first one is a 4th October and the second one is a 5th October. Now, one important question. There are few students from grade 8, those are frequently either calling me or sending messages on my WhatsApp. Ki sir, hamare exam ka kya hai? 4th and 5th October, you have your examination. अब ये 4th and 5th October को जो एग्ज़ाम है, वो एग्ज़ाम आपका कंडक्ट होने वाला है 13th, 14th October को, जब आपके मेन एग्जामिनेशन ख़त्म हो जाएंगे उस समय. मैंने अभी स्वाति मैम के साथ कंफर्म किया हुआ है, जो आपके कोऑर्डिनेटर है, उन्होंने ही मुझे कहा कि सर इनके एग्जामिनेशन जो हैं वो एग्जामिनेशन इनके 12th October के बाद होने वाले हैं. और अब सभी पेरेंट्स को रिक्वेस्ट है कि इस पॉइंट को हाईलाइट कर लीजिएगा कि जो एग्जामिनेशन हम मिस कर रहे हैं 4th and 5th October को, वो एग्जामिनेशन 13th and 14th October को होने वाली है. अभी बात करते हैं फिर से एग्जामिनेशन. जब आप आओगे डियर पेरेंट्स, आप भी उनके साथ रहना प्रेफर करोगे, क्योंकि आप इतनी दूर आ चुके हो, तो नो डाउट आप में से हार्डली कोई पेरेंट ऐसा कहेगा कि जो मुझे वापस जाना है फिर एट द एंड ऑफ द डे जाना है, क्योंकि द प्लेस इज इन वेरी मच रिमोट एरिया. सो आई गेस मोस्ट ऑफ द पेरेंट्स माइट प्रेफर इन स्टेइंग दैट प्लेस. अभी वो पेरेंट्स के लिए कोई ऐसे अरेंजमेंट तो है नहीं कि जहाँ पे हम कोई हॉल दिया गया है जहाँ पे उन पेरेंट्स को बैठने के लिए बोला जाएगा. तो पेरेंट्स यू हैव टू मैनेज योर ओन प्लेस. अभी रेनिंग सीजन है, ऐसा हो सकता है कि आप कैंपस में खड़े हैं और अचानक से बारिश चालू हो गई, तो वहाँ पे खड़े रहने के लिए भी जगह नहीं है.
तो आप किस तरीके से आओगे? मे बी यू कैन कम इन अ कार, यू कैन सिट इन अ कार मे बी व्हेन इट्स रेनिंग. अभी पूरे के पूरे 6-7 घंटे तो आप कार के अंदर बैठ नहीं पाओगे. तो माइट बी नियर बाई प्लेसेज देर आर सम रेस्टोरेंट्स इन विच यू कैन सिट एंड यू कैन हैव योर लंच. सो आपको एक रिक्वेस्ट है, आप भी आपके बच्चों के साथ आपका खुद का लंच आइदर लेके आइएगा या फिर किसी नियर बाई रेस्टोरेंट के अंदर आप आपका लंच ले सकते हो. इट्स टाइम इज क्वाइट टीडियस, इट्स गोइंग टू बी लॉन्ग आवर्स. सो इट्स अ रिक्वेस्ट, द टाइम टेबल इज शेयर इन अ ग्रुप ऑलरेडी. वंस अगेन आई विल शेयर इन अ ग्रुप. सो यू लाइक एग्जैक्टली अंडरस्टैंड वेन द एग्जाम इज गोइंग टू स्टार्ट एंड वेन द एग्जाम इज गोइंग टू गेट ओवर, वेन इज द लंच टाइम. तो आपको उतना सपोर्टिव रहना है उस केस में कि आपने बच्चे को कम से कम एक घंटा पहले इसलिए छोड़ा क्योंकि उसको ब्रेकफास्ट लेना है, उसके बाद उसका लंच आपको साथ में रखना है, और उसके बाद एट द एंड ऑफ द सेशन में भी जब आप घर निकलोगे तब एक छोटा सा स्नैक्स का बॉक्स भी रखिए साथ में. मैंने खुद ये एक्सपीरियंस किया हुआ कि जब व्हेन वी ट्रैवल इट टुक ऑलमोस्ट 1 hour फॉर मी टू रीच दैट कैंपस फ्रॉम द अशोक यूनिवर्सिटी स्कूल. रोड्स भी इतने अच्छे नहीं थे बीच में. तो ये सब चीज़ें मैं आपको चाहता था कि ये मैं आपको वीडियो के थ्रू बताओ, क्योंकि इतना बड़ा मैसेज अगर मैं ग्रुप के अंदर टाइप करूंगा तो आपको किसी के पास इतना समय है नहीं कि आप सब लोगों को मैसेज पढ़ते बैठोगे, इसलिए मैंने वीडियो शेयर करना प्रेफर समझा. आप लोग आओगे तो मेक श्योर दैट यू हैव सम वाटर कंटेनर विथ यू. रीज़न इज दैट इट्स गवर्नमेंट स्कूल एंड आई डोंट थिंक सो दे हैव एक्वा गार्ड विद देम. तो जब बच्चे आ रहे हैं तो उनको जस्ट एक बार चेकलिस्ट आप एक बार क्रॉस टैली कर लीजिएगा, जैसे कि कंपोस्ट बॉक्स है, पेंसिल है, कलर्स है, ब्रश है, बाउल है, रफ क्लॉथ है, पैलेट है. इनकेस इफ दे आर नॉट यूजिंग वाटर और पोस्टर मीडिया देन दे माइट बी यूजिंग पेंसिल कलर पेंसिल्स मीडिया, अदरवाइज ऑयल पेस्टल्स मीडिया. दिस ऑल मटेरियल यू नीड टू जस्ट क्रॉस टैली इट वंस. इट्स रिक्वेस्ट डियर पेरेंट्स, अगर आप वहाँ पे भूल जाते हो कोई चीज़, अगर आप डिसाइड भी करते हो कि मैं वहाँ के किसी शॉप से परचेस कर लोगे आप, तो वो भूल जाइए, क्योंकि वहाँ पे कोई भी ऐसा शॉप नहीं है जहाँ से आप मटेरियल परचेस कर पाओगे. एटलीस्ट डिफिकल्ट शेयर्स तो आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे वहाँ पे. सो ये रिक्वेस्ट है कि आप एक बार क्रॉस चेक कर लीजिएगा इन सभी पॉइंट्स को. जैसे मैंने कहा कि आपको एक चीज़ का केयर करना है कि वहाँ पे आने के बाद आपको खुद को रुकने के लिए कोई ना कोई अरेंजमेंट करना पड़ेगा, अगर से आप उस कैंपस में रुकने वाले हो तो. अगर से आप वापस जाके वापस आने वाले होंगे तो प्लीज़ मेक श्योर दैट यू आर इन दैट कैंपस बिफोर 4 PM. दैट्स इट. अगर आप में से किसी को भी कोई भी डाउट होगा तो आप मेरे नंबर के ऊपर कॉल बैक कर सकते हो या फिर मुझे मैसेज कर सकते हो इनकेस इफ आई एम नॉट एबल टू पिकअप. और दूसरी चीज़, जो स्टूडेंट्स हैं उनको एक रिक्वेस्ट है कि वो अपने क्लास टीचर के साथ भी एक बार उनके पेपर के बारे में डिस्कस कर लीजिएगा, उनको आइडिया दे दीजिएगा कि ऑलरेडी आपके हमारे कोऑर्डिनेटर के साथ स्वाति मैम के साथ हमने बात कर ली है कि हमारे पेपर 13-14 अक्टूबर को होने वाले हैं. बिल्कुल उसी ऑर्डर में होंगे जैसे 4th को जो मिस हुआ वो 13th को लिया, 5th को जो मिस हुआ वो 14th को लिया. आई होप आई एम क्वाइट क्लियर इन माई इंस्ट्रक्शंस. इसके अलावा भी जैसे मैंने कहा कि अगर किसी को डाउट है तो आप मुझे कॉल कर सकते हो, अदरवाइज मैसेज कर सकते हो. इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि मैंने कोई पॉइंट मिस आउट किया हुआ है. हाँ, आपके पास कुछ दिन है प्रैक्टिस के लिए तो उन दिनों को प्लीज़ यूटिलाइज कीजिएगा, जितना हो सके उतना प्रैक्टिस करने का ट्राई कीजिएगा. व्हेन इट कम्स टू ऑल दी टॉपिक्स वी हैव ऑफकोर्स ट्राइड कवरिंग दिस टॉपिक्स इन आवर योर रेगुलर आर्ट पीरियड अदरवाइज एक्टिविटी पीरियड, बट एज यू नो लाइक टॉपिक्स आर मेनी, सब्जेक्ट्स आर मेनी एंड इन दोज इन दैट सब्जेक्ट यू हैव टू सिलेक्ट दी इन दैट इन दिस ऑल सब्जेक्ट्स यू हैव टू प्रैक्टिस ऑल टॉपिक मिनिमम 3-4 times. जो भी टॉपिक आपका प्रैक्टिस नहीं हुआ है उसको लेके आप मेरे पास आ सकते हो आर्ट रूम में, और यहाँ पे सभी आर्ट टीचर्स रहते हैं, वो आपको कुछ ना कुछ तरीके से हेल्प कर लेंगे जो भी टॉपिक में आपको दिक्कत आ रही है उस टॉपिक के अंदर. तो इट्स अ रिक्वेस्ट, बिकॉज आप में से कोई भी स्टूडेंट्स अगर वो उस पर्टिकुलर ग्रेड में नहीं आता तो ओवरऑल रिजल्ट शीट के ऊपर वो बहुत बुरा इम्पैक्ट क्रिएट करता है, क्योंकि वो जगह पे ए ग्रेड दिखाई देती है और अचानक से बी और सी ग्रेड दिखाई देती है. और एक रिक्वेस्ट सभी पेरेंट्स को, प्लीज़ मेक श्योर दैट यू आर सिंस यू हैव फिल्ड अप द फॉर्म एंड यू हैव डिसाइडेड टू बी इन एग्जामिनेशन, यू आर रिक्वेस्टेड डू नॉट स्किप और डू नॉट मिस और डू नॉट थिंक ऑफ नॉट गिविंग द एग्जामिनेशन, बिकॉज उस रिजल्ट उस स्कोर कार्ड में ओवरऑल बहुत बुरा इम्पैक्ट आता है. वहाँ पे ए बी बोल के दैट इज एबसेंट रिमार्क बोल के आ जाता है. तो आपको रिक्वेस्ट है कि दैट यू प्लीज़ मेक श्योर दैट यू आर रीचिंग एंड यू आर कमिंग टू दैट कैंपस. Thank you so much, dear parents. Bye.